मॉनसून ने जिला ऊना में अपनी पहली ही बारिश में कहर बरसाया है। खासकर हरोली विधानसभा क्षेत्र में अनेक गांव में पानी घरों में आया है, खेतों में आया है और सड़कों का नुकसान भी हुआ है। ऐसे में हरोली में बरसात की पहली बारिश से नुकसान की खबर मिलते ही उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने शिमला में अपने सभी कार्यक्रम रद्द किए और वे हरोली पहुंच गए। जिला में पहली बारिश से करीब विभिन्न विभागों का 2 करोड़ का नुकसान आकलन किया गया है। मुकेश अग्निहोत्री ने कहा कि पानी के तेज बहाव का आना चिंता विषय है, लोगों को भी चिंतित करता है, हम भी चिंतित हैं। इससे व्यवस्थित करने के लिए हर संभव प्रयास होंगे। प्रदेश के उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री हरोली से विधायक हैं। हरोली विधानसभा क्षेत्र में बारिश से पानी के तेज बहाव से जिस प्रकार से नुकसान हुआ, उन्हें लोगों के फोन जा रहे हैं। ऐसे में मुकेश अग्निहोत्री ने बैठकों को रद्द कर अपने लोगों के बीच आने को प्राथमिकता दी। आज के समाचार के लिए ब्यूरो रिपोर्ट अनवर हुसैन। एक्चुअली मौसम ने मिजाज बदला है और बदलते ही जो पहला ही तांडव है वो इस इलाके में हो गया और बहुत सालों के बाद पानी जो है करवट मार के घरों में घुस गया है और लोगों का नुकसान हुआ है, सड़कों का नुकसान हुआ है। और ये आश्चर्यजनक है कि एक ही समय में कॉन्स्टिट्यूंसी के कई क्षेत्रों में ये पानी का प्रकोप हुआ है। हरोली में भी हुआ और स्लो क्षेत्र में भी हुआ और उधर रामपुर के क्षेत्र में भी है, ऊपर ये जो उनके पास टिड्डियाँ वगैरह है उस इलाके में भी है। तो काफ़ी जगह जो है काफ़ी ज़ोर से बारिश हुई है। मतलब इस तरफ तो ऐसा लगता है जैसे कोई बादल ही फट गया हो, जिस ढंग से पानी आया है और जितना उसकी स्पीड थी और वेलोसिटी थी, उससे ऐसा लगता है कि बड़ी रफ्तार से पानी आया और आया कुछ घंटों के लिए। और अधिकारियों को तो यही था कि कोई जानी नुकसान ना हो, कोई सब लोग सुरक्षित रहें। फर्स्ट तो यही था। हमने सुबह से ही अपने सारे ऑफिसर्स को जो है गेयर अप किया था और एसडीएम साहब के अगुवाई में और मेरे ख्याल है एसडीएम साहब भी यहाँ काफ़ी टाइम में पहुँच गए और उन्होंने यहाँ पे सारी निगरानी की है। तो फर्स्ट तो यही था कि लोग सुरक्षित रहें, करेंगे, हमारे ऑफिसर्स की टीम करेगी। और दूसरा कहाँ से, क्योंकि आपको पता बड़े पैमाने पे चैनलाइजेशन हुई है। 1200-1500 करोड़ रुपया लग के चैनलाइजेशन हुई और उससे काफ़ी क्षेत्र में खुशहाली भी आई है, लेकिन कुछ गैप्स रह गए हैं। या जो है स्वां की जो मेन स्वां की चैनलाइजेशन हुई, उसकी सहायक जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो रह गई हैं। तो उसका भी अब मौसम में सुधार होता है तो मूल्यांकन करेंगे और लोग जो बताएंगे उसके मुताबिक आगे का देखते हैं। लेकिन इसमें तो हमारा मकसद यही था कि अपने लोगों के बीच में रहना, अपने लोगों का दुख सुख जो है उसको जो है बांटना।